एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट के रिगार्डिंग सारा अपडेट लेकर आए हूँ। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको जो ऐसे नोटिफिकेशन है वो समय समय पर मिलते रहे। हम बात कर ले एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट के रिगार्डिंग। आपका जो रिजल्ट है पिछले लंबे समय से जो पेंडिंग में चल रहा है, इसमें जो आपको काफ़ी वेट करना पड़ा, फाइनली आपका वेट खत्म हो चुका है क्योंकि कल शाम जो ऑफिशियल नोटिस आया था उसमें जो आपकी एनटीपीसी के जो टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट के रिगार्डिंग सारा अपडेट दे दिया गया है। कब आपका है जो रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा, सारा अपडेट बता देने वाला हूँ। इस वीडियो को बिना स्किप के देखिए ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल सके। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको जो है नोटिफिकेशन मिलते रहे। हम बात कर लें एनटीपीसी के रिजल्ट के रिगार्डिंग। आपका जो रिजल्ट है फाइनली आज शाम जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जो आपको अपने नतीजे देखने को मिल जाएंगे। आज शाम जैसे आप साइट को विजिट करोगे तो फाइनली इसमें जो आपको अपना रिजल्ट का जो लिंक एक्टिवेट मिल जाएगा, उसमें आप जैसे ही अपनी जनरल डिटेल वगैरह फिलअप करोगे तो फाइनली जो आपको अपने एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट रिजल्ट है वो देखने को मिल जाएंगे। बड़ा अपडेट निकल के आ रहे छात्र काफ़ी लंबे समय से इसका वेट कर रहे थे, फाइनली उनका वेट खत्म हो चुका है क्योंकि आज शाम आपके जो नतीजे हैं डिक्लेयर कर दिए जाएंगे।